वो जो कस्टमर ने बोला था ना कि इसमें भूत की जैसी आवाज़ आती है, कस्टमर ने मेरे को डायरेक्ट आके यही बोला, ऐसा लगता है कोई भूत बैठा हो इसमें। तो देखो वो आवाज़ क्यों है, तो ये देखो ये लेदर, ये देखो टुकड़ी, ये देखो ये लोहे से मैच होकर चल रही है और हल्का सा मामूली सा निशान आया अब तक। देखो दोस्तों दोनों हमने नए डाल दिए हैं और अब चला के दिखाते हैं। देखो जो कस्टमर बोल रहे थे ना कि वो जो भूत की आवाज़ आ रही थी वो गायब हो जाएगी, और ये लापरवाही आप लोगों को भी नहीं करनी है। अगर आपकी गाड़ी में देखो ये जो पत्ती आती है ना, सबसे पहले ये आवाज़ करती है, सिग्नल पत्ती होती है। अगर ये आवाज़ चू चू आवाज़ कर जाए तो तुरंत आपको आगे के पैड है ना ये चेंज करवा। ये देखो, तो ये देखो छोटी छोटी चीज़ें होती हैं और ये लापरवाही की वजह से कई बार हमें मोटा खर्चा भुगतना पड़ जाता है, और कई बार ये लापरवाही से ब्रेक भी फेल हो जाता है गाड़ी के, अचानक चल जाते हैं। तो ऐसी चीज़ें ना करें। अगर इस तरीके की नॉइज़ आ रही है तो तुरंत मैकेनिक के